किसी जंगल में चिड़िया अपने छोटे से आशियाने में बहुत खुशी खुशी रहती थी। चिड़िया ने कुछ दिन पहले एक अंडा भी दिया था जिससे बच्चा निकलने ही वाला था। इसलिए चिड़िया ज्यादा से ज्यादा समय अपने घोंसले में ही गुजारती। पास में ही एक कौवों का जोड़ा रहता था। कालू, चिड़िया के अंडे को देख देख मेरे मुंह में पानी आ रहा है, और एक तुम हो कि मेरे लिए उस चिड़िया के अंडे को चुरा कर नहीं ला सकते। गौरी, थोड़ा धीरज रखो और कुछ दिन और इंतजार करो। उस अंडे से बच्चे को निकल लेने दो और फिर हम दोनों मिलकर चिड़िया के उस बच्चे को ही खाएंगे। एक अंडे से तो हम दोनों में से किसी का भी पेट नहीं भरेगा। अगर ऐसा हो जाए फिर तो मजा दुबाला हो जाएगा। अपने घोंसले में बैठी चिड़िया की नजर भी हर समय उन दुष्ट कौवों पर ही रहती। वो जानती थी कि कौवे बहुत शैतान हैं और वो किसी भी समय उसके अंडे को नुकसान पहुंचा सकते हैं। हमें चिड़िया के अंडे से बच्चा निकलने से पहले पहले चिड़िया से दोस्ती करना होगी। अगर चिड़िया से हमारी दोस्ती हो जाएगी तो फिर हमारा चिड़िया के घर में आना जाना हो जाएगा। मैं सब समझ गई, और फिर ऐसे हमें चिड़िया का बच्चा चुराना बहुत आसान हो जाएगा। ऐसा सोचते हुए कालू कौवा चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया, चिड़िया, मैं कालू हूँ, तुम्हारा पड़ोसी। मैं कई दिनों से देख रहा हूँ तुम अपने घोंसले में ही बैठी हुई हो। कालू भैया, आप देख नहीं रहे हो, मैंने अंडा दिया हुआ है और मैं अपने अंडे को छोड़कर कैसे कहीं जा सकती हूँ। तो फिर पड़ोसी किस लिए होते हैं? अच्छे और बुरे समय में पड़ोसी ही एक दूसरे के काम आते हैं। आप मुझ पर विश्वास करें, जाएं और थोड़ा जंगल में घूम फिर आएं। मैं आपके अंडे की रक्षा करूँगा। कौवे भैया, अगर आप सच में ऐसा सोचते हैं तो फिर मैंने कल से पानी नहीं पिया। आप मेरे अंडे के पास बैठे और मैं नदी से पानी पी आती हूँ। जाएं जाएं बहन जी, मैं यहीं बैठा हुआ हूँ। फिर चिड़िया नदी से पानी पीने चली जाती है। तुम क्या जानो चिड़िया, हम तुम्हारे अंडे को नहीं बल्कि इस अंडे से निकलने वाले बच्चे को खाएंगे। चिड़िया, आप यहाँ नदी पर और अपने अंडे को अकेले ही छोड़कर आ गई हैं। नहीं कबूतर भैया, मेरे अंडे के पास मेरा पड़ोसी कालू कौवा बैठा हुआ है और उसी ने मुझे नदी से पानी पीने भेजा है। ये कौवे बहुत दुष्ट होते हैं, इनका विश्वास नहीं करना चाहिए। मैं भी ऐसा ही सोचती थी, परंतु कबूतर भैया, आज जब वो कौवा मेरे पास आया तो मुझे पता चला कि वो कौवे तो मेरे अच्छे पड़ोसी हैं और वो मुझसे दोस्ती करना चाहते हैं। ये सुनकर कबूतर हंसने लग जाता है। दोस्ती, वो भी कौवों से? ये कौवे पूरे जंगल में सबसे शैतान पक्षी हैं। चिड़िया पानी पीकर वापस चल देती है। कालू जी, क्या चिड़िया से दोस्ती हो गई? मैंने चिड़िया से ऐसी मीठी मीठी बातें की कि चिड़िया मुझ पर अच्छे से विश्वास करने लगी है। वो तो मुझे अपने अंडे के पास छोड़कर नदी से पानी पीने भी चली गई थी। कब वो दिन आएगा जब चिड़िया के अंडे से बच्चा बाहर निकलेगा? मुझे तो अभी से उस बच्चे के मांस की खुशबू आ रही है। समय गुजरता गया और फिर एक दिन चिड़िया के अंडे से एक छोटा सा बच्चा बाहर निकलता है, जिसे देख चिड़िया बहुत खुश थी। चिड़िया मिठाई लेकर कौवे के घर जाती है। चिड़िया, ये मिठाई किस खुशी में? गौरी बहन, मेरे अंडे से बहुत सुंदर सा बच्चा निकला है। अंडे से बच्चा निकल आया? फिर तो मेरा इंतजार खत्म हुआ। क्या मतलब गौरी बहन? कुछ नहीं, मेरा मतलब कि मैं और तुम्हारे भैया इंतजार कर रहे थे कि कब आपके अंडे से बच्चा निकले और देखें कि वो कैसा है। कालू भैया कहाँ गए हुए हैं?
वो कहाँ गए हैं? हाँ, मुझे याद आया, जंगल की दूसरी दिशा में एक पक्षी बीमार था, वो उसे दवा लेकर देने गए हुए हैं। कितने अच्छे हैं कालू भैया, और कितने अच्छे काम करते हैं। दूसरे पक्षी तो ऐसे ही कालू भैया को बुरा कहते हैं। चिड़िया वापस अपने बच्चे के पास चली जाती है। शाम को जब कौवा अपने घर लौटता है तो उसकी पत्नी कालू को चिड़िया के बच्चे के बारे में बताती है। तो फिर हमारा इंतजार खत्म हुआ। बहुत समय बाद हमें भी ताजा ताजा और नरम नरम मांस खाने को मिलेगा। अभी तो वो बच्चा बहुत छोटा सा होगा, 2-4 दिन रुक जाते हैं, और जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर खाएंगे उस चिड़िया के बच्चे को। दूसरे रोज गोरी कौवी चिड़िया के बच्चे के लिए दाना लेकर जाती है। चिड़िया बहन, ये ले दाना और अपने बच्चे को खिलाएं और इसे जल्दी जल्दी से बड़ा करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरा कितना ख्याल रखते हैं। हम भी कई बरसों से अकेले ही रहते थे, अब तुम आई हो तो रौनक बन गई हमारे पड़ोस में भी। चिड़िया, जब भी तुम्हारे बच्चे को भूख लगे तो घबराना नहीं, मेरे घर आकर दाना ले जाना। फिर कौवा और कौवी अपने घर चले जाते हैं। ये कौवे कुछ ज्यादा ही मेरे बच्चे का ख्याल रख रहे हैं, जैसे ये बच्चा उनका अपना हो। 3 दिन गुजर जाते हैं। एक दोपहर चिड़िया को भूख सता रही थी और उसके पास बच्चे को देने के लिए भी कुछ नहीं था। मैं ऐसा करती हूँ कि कौवों से जाकर थोड़ा सा दाना ले आती हूँ, और फिर जब मेरा बच्चा बड़ा हो जाएगा तो मैं उनका भोजन वापस लौटा दूंगी। चिड़िया ऐसा सोचती है और कौवे के पास जाती है। वो जब कौवे के घर के पास जाती है तो उसे कौवा और कौवी कोई बात करते सुनाई देते हैं और वो एक पेड़ के पीछे छुप जाती है। गोरी, चिड़िया का बच्चा अब पहले से बड़ा हो गया है, क्या ख्याल है 1-2 दिन में खा लें चिड़िया के बच्चे को? नहीं नहीं कालू, इतना इंतजार किया है, अब थोड़ा सा और बड़ा हो लेने दो। तुम ऐसा करो, कल से 2 दाने दे आया करो उस चिड़िया के बच्चे को। अगर वो पेट भर के दाना खाएगा तो जल्दी बड़ा हो जाएगा। हाय रे भगवान, ये कौवे तो मेरे बच्चे को खाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। अब मैं समझी ये मेरे बच्चे को भोजन क्यों देकर जाते हैं। चिड़िया तुरंत वापस अपने घोंसले में चली जाती है। अब मैं अपने बच्चे को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। अगर मैं अपने बच्चे को छोड़कर कहीं गई तो वो दुष्ट कौवे मेरे बच्चे को खा जाएंगे। कालू जी, अब तो वो बच्चा इतना बड़ा हो गया है कि उसे खाकर हम दोनों का पेट भर सके। तो फिर आज अपने शिकार को खाते हैं जाकर। आज हमारा इंतजार खत्म हुआ। हम उस छोटे बच्चे का शोरबा बनाकर पिएंगे। तुम जाओ और चिड़िया का बच्चा उठा लाओ, और मैं चूल्हे पर हंडिया रखती हूँ पानी गर्म करने के लिए। फिर कौवा चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया थक गई होगी, आप जाएं और नदी से पानी पी आएं। मुझे सब पता चल गया है, कौवे कहेंगे चल भाग यहाँ से। तुम मेरे बच्चे को खाने के चक्कर में हो और मैं तुम्हें ऐसा कभी नहीं करने दूंगी। तो फिर तुम्हें पता चल ही गया, इतना इंतजार किया है, अब तो हम तुम्हारे बच्चे को खाकर ही रहेंगे। लाओ दो अपना बच्चा, नहीं तो मैं छीन कर ले जाऊंगा। चिड़िया सोचती है कि कौवा उससे बड़ा भी है और शक्तिशाली भी, अब दिमाग से काम लेना होगा। फिर चिड़िया कौवे से कहती है, आपने मुझे और मेरे बच्चे को दाना ला कर दिया। अगर मेरे बच्चे को खाना ही है तो मुझे अपने बच्चे से थोड़ा सा प्यार कर लेने दो, और तुम थोड़ी देर बाद आकर मेरे बच्चे को ले जाना। तो फिर मेरा ये थैला यहीं पड़ा है, मैं थोड़ी देर बाद फिर आता हूँ। कौवा जैसे ही जाता है, चिड़िया कौवे के थैले में पत्थर डाल देती है और अपने बच्चे को अपने नीचे घोंसले में छुपा लेती है।
कौवा वापस आता है। बच्चा कहाँ है चिड़िया? कौवे जी, मैंने अपने बच्चे को इस थैले में डाल दिया है, आप ले जाएं और मेरे बच्चे को खा लें। फिर कौवा खुशी खुशी वो थैला ले जाता है। कालू जी, बच्चे को ले आए हो? इस थैले में है चिड़िया का छोटा बच्चा। पानी भी उबलने लगा है, अब इस गरम गरम पानी में डाल दो। फिर कौवा ऐसा ही करता है, परंतु थैले में तो चिड़िया ने पत्थर डाले हुए थे। जैसे ही पत्थर उबलते हुए पानी में गिरते हैं, गरम गरम पानी कौवे और कौवी के ऊपर पड़ जाता है और वो दोनों वहीं मर जाते हैं और उन्हें बुरे काम की सजा मिलती है। चिड़िया अपनी बुद्धि से अपने बच्चे को बचा लेती है।